ये सुनैना जी, क्या तकलीफ थी आपको? सर मेरे को तो एलर्जी था, मेरे को मतलब स्नीजिंग होता था मॉर्निंग में और उससे हेयर फॉल था मुझे। तो अभी मेरे को बिल्कुल ठीक हो चुका है, वो 100% ही ठीक है ऑलमोस्ट मेरे को ना वो। ओके, अभी मुझे कुछ नहीं, जैसे बिल्कुल अभी लेटेस्ट मुझे पीसीओडी का प्रॉब्लम है, वो भी अभी मुझे लास्ट 1 मंथ तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट है सर। ओके, ओके। सो एलर्जी की यानी क्या तकलीफ थी आपको? सर मेरे को स्नीजिंग होती थी मॉर्निंग में, 8 से 10 छींकें आती थी मेरे को, उसके बाद से अदरवाइज मतलब फ्रीक्वेंटली कोल्ड टाइप का होता था मुझे। ओके, सर वो बिल्कुल भी लास्ट 2-3 मंथ से मेरे को बिल्कुल ठीक हूँ बिल्कुल मैं। ओके, सर ये मेरे को प्रॉब्लम मेरे को काफ़ी टाइम से थी, लास्ट 3-4 ईयर्स से थी। ओके, वो मेरे को बिल्कुल ठीक है वो। ओके, ओके। अभी सुबह उठने के बाद छींके नहीं वगैरह नहीं बिल्कुल आती? नहीं सर, बिल्कुल नहीं है। ओके, और हेयर फॉल? हेयर फॉल भी नहीं है सर। ओके,